मुशीर खान ने अंडर-19 वर्ल्ड कप में दूसरा शतक लगाते हुए और शुभम पांडे की अगुवाई में गेंदबाजों के उम्दा प्रदर्शन से भारत ने सुपर 6 के मैच में मंगलवार 30 जनवरी को न्यूजीलैंड को 214 रनों से हरा दिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए मुशीर खान ने ताबड़तोड़ अंदाज में सेंचुरी जड़ी। उन्होंने 131 रन की पारी खेली। इस पारी के दौरान उनके बल्ले से हेलीकॉप्टर शॉट भी देखने को मिला। इस शॉट को फैंस को महेंद्र सिंह धोनी की याद आ गई। सोशल मीडिया पर वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है। फैंस मुशीर के इस शॉट की काफ़ी तारीफ भी कर रहे हैं। क्रिकेट की दुनिया की और ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।